जय श्री राम जी। तो भाई चेक करें, अपने पास है Realme का फ़ोन, डिस्प्ले का पत्ता कटा हुआ। इसको रिपेयर करते हुए आज आपको वीडियो दिखाएंगे। अपने पास मशीन्स लगी हुई है सारी, तो आपका कोई भी फ़ोन में कोई भी तरह की प्रॉब्लम है तो हर तरह का सोल्यूशन है बालाजी कम्युनिकेशन पे। चेक करें, आते संदीप भाई ने डिस्प्ले पे साइन करके और उतारना शुरू कर दिया। इसका जो डैमेज पत्ता कटा हुआ है वो उतार के और इस पर नया पत्ता लगा के दिखाएंगे आपको, और बहुत सारे पैसे भी बचा के दिखाएंगे कस्टमर को कंपनी में, क्योंकि इसकी स्क्रीन कम से कम 6-7 हज़ार रुपये की है। ओरिजिनल डिस्प्ले लेने जाता है कस्टमर। तो ये चेक करिए, पुराना पत्ता उतार दिया है, अब नया पत्ता मशीन से लगाना शुरू कर दिया। ये वाली मशीन है जिससे डिस्प्ले के पत्ते लगते हैं, जिसके पत्ते कट जाते हैं। इसलिए आपको बार बार कहता हूँ कि नई नई इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को फॉलो करके रख लीजिए, ताकि आपके बहुत सारे पैसे बच सकें। फॉलो करने में यहाँ पे कुछ जाना नहीं, और आपको नई नई इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी और पैसे बचा सकते हो अपने। ये देखिए, डिस्प्ले का पत्ता लगने के बाद ओरिजिनल डिस्प्ले रिपेयर हो गई है। तो जल्दी से चैनल को फॉलो कर लीजिए। लाइक कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कैसा लगा आपको हमारा काम, और किसी भाई को आके रिपेयरिंग का काम सीखना है तो वो भी सीख सकता है। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री